जिंदगी में इतनी तेजी से दौड़ो कि लोगों की बुराइयों के धागे आपके पैरों में ही आकर टूट जाए। लोग आपके आइडियाज को गलत बताते हैं तो यह आपकी जिम्मेदारी है, उनकी नहीं, कि आप उन आइडियाज को सही साबित करके दिखाओ। अगर जिंदगी में सुकून चाहते हो तो लोगों की बातों को दिल से लगाना छोड़ दो। कुछ आरंभ करने के लिए आपका महान होना कोई आवश्यक नहीं, लेकिन महान होने के लिए आपका कुछ आरंभ करना अत्यंत आवश्यक है। जिंदगी आसान नहीं होती, इसे आसान बनाना पड़ता है, कुछ अंदाज से और कुछ नजरअंदाज से। यदि आप वही करते जो आप हमेशा से करते आए हैं तो आपको वही मिलेगा जो आपको हमेशा से मिलते आया है। जिंदगी में कुछ फैसले बहुत सख्त होते हैं और यही फैसले जिंदगी का रुख बदलते हैं। जिंदगी आगे बढ़ने का नाम है, रुकने का नहीं। परेशानी में कोई सलाह मांगे तो सलाह के साथ साथ अपना साथ भी देना, क्योंकि सलाह गलत हो सकती है लेकिन साथ कभी नहीं। जिंदगी में दो लोगों से हमेशा दूर रहना, एक बीजी और दूसरा घमंडी, क्योंकि बीजी अपनी मर्जी से बात करेगा और घमंडी अपने मतलब से याद करेगा। अच्छी किताबें और अच्छे लोग तुरंत समझ में नहीं आते, उन्हें पढ़ना पड़ता है। जिंदगी बदलने के लिए लड़ना पड़ता है और इसे आसान करने के लिए समझना पड़ता है। बाप अमीर हो या गरीब, औलाद के लिए एक बाप बादशाह ही होता है। उड़ान बड़ी चीज होती है, रोज उड़ो, पर शाम को रोज नीचे आ जाओ, क्योंकि आपकी कामयाबी पर ताली बजाने वाले और गले लगने वाले सब नीचे ही रहते हैं। दिल में आग लगी हो तो वीडियो शेयर कीजिए। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। साइनिंग ऑफ।